₹2400 आपको बचाना है। आज मैं छोटू बाइक पैन खजूली से, और ये मेरे पास है यामाहा कंपनी का R15 वर्जन 4। चाहे आपके पास यामाहा कंपनी का R15 वर्जन 4 है, वर्जन 3 है, या फिर R15M है, या फिर M1015 है, इन सब में आपको एक प्रॉब्लम देखने को मिलेगा ना। देखिए यहाँ पे कभी कभी होता है ना कि बाइक का ड्राइव चेन परफेक्ट सही है, रियर स्पॉकेट भी परफेक्ट सही है। रियर स्पॉकेट का यहाँ से बात कर, देखिए पीछे से दांता अभी बिल्कुल भी कटा नहीं है, रियर स्पॉकेट अभी ब्रांड न्यू है, चेन भी प्रॉपर सही है, फिर भी चेन से काफ़ी ज़्यादा साउंड आ रहा है। ब्रेकर पार करते हैं या अचानक बाइक को थ्रोटल देके क्लच छोड़ते हैं तो आगे से कराक का साउंड आता है। तो कराक का साउंड आने का रीज़न है कि इसका फ्रंट स्पॉकेट देखिए किस तरह से टूट गया, एक एक दांता घिस करके इसका टूट चुका है। उस टाइम आप मैकेनिक के पास जाए तो आपको मैकेनिक बोले कि भाई इसका फ्रंट स्पॉकेट रिप्लेस करके काम नहीं चलेगा। बाइक में आप चेन करेंगे असेंबल डलवा लीजिए, जो कि जेन्युइन चेन करेंगे असेंबल का प्राइस है 2400 या 2500 रुपया। अगर रोलैंड या डायमंड का लीजिएगा तो उस टाइम आपको वही 1600 से 1700 आ जाएगा, बट जेन्युइन लीजिएगा यामाहा का तो उसका प्राइस है 2400 रुपया। सेकेंड मेथड, अगर आपके बाइक में चेन अप डाउन नहीं हो रहा है, चेन के अंदर वाला गोली देख रहा है ये नहीं टूटा हुआ है, चेन परफेक्ट सही है, रियर स्पॉकेट का दांता नहीं टूटा हुआ है, स्पॉकेट का दांता बेंड नहीं है, तो उस टाइम आपको एक काम करना है, यानी कि रियर स्पॉकेट सही है, चेन भी सही है, दांता इसका परफेक्ट सही है, फिर भी कराक का साउंड आ रहा है, तो उस टाइम आपको एक बार फ्रंट स्पॉकेट कवर को ओपन कीजिए और फ्रंट स्पॉकेट के अंदर इस तरह से दांता बिल्कुल कट चुका है, स्पॉकेट के दांता घिस गया, प्लेन हो गया है। उस टाइम ये क्या होता है ना कि चेन जो है स्पॉकेट के ऊपर से स्लिप करने लगता है। उस टाइम आपको एक काम करना है कि चेन करेंग असेंबल रिप्लेस नहीं करना है, 2400 रुपये आपको बचाना है, और आपके बाइक में फ्रंट स्पॉकेट रिप्लेस करके दोबारा से आपका बाइक जो है 10 से 15 हज़ार किलोमीटर अप्रॉक्स चल जाएगा। तो अभी इस बाइक के अंदर कौन सा फ्रंट स्पॉकेट लगेगा डिटेल में आप लोगों के साथ शेयर करेंगे, तो आप लोग वीडियो में अंत तक मेरे जेन्युइन मिल गया तो उसे, जेन्युइन नहीं मिल रहा है तो आपको एक बेस्ट कंपनी बता रहे हैं जो कि आपको किसी भी वर्कशॉप पे मिल जाएगा आसानी से। सबसे पहले चलिए फर्स्ट गियर डाल देते हैं बाइक का। देखिए फ्रंट स्पॉकेट को खोल कर निकाल लेते हैं यहाँ पे बाहर। ये हमारा रहा फ्रंट स्पॉकेट, देखिए खुल के आ गया बाहर। फ्रंट स्पॉकेट का दांता देख रहे हैं बिल्कुल कट चुका है। तो अभी क्या करना है, फ्रंट स्पॉकेट रिप्लेस करेंगे, प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगा। तो फ्रंट स्पॉकेट रिप्लेस करने से पहले यहाँ पे हम पहले एक बार पेट्रोल या डीजल से उसको अच्छा से क्लीन कर लेंगे। ताकि डीजल से उसको चल जाता है, हम कर लेते हैं क्लीन एक बार। देखिए सभी पार्ट को क्लीन कर लिया। सेकेंड हमारा ये आ गया एएस कंपनी का फ्रंट स्पॉकेट। आप चाहे तो जेन्युइन भी डालिए या फिर एएस का यूज कर सकते हैं, जो कि यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है फ्रंट स्पॉकेट यामाहा क्रक्स YBR सेल्यूटो FZS R15 वर्जन 2 वर्जन 3 वर्जन 4, इन सब में ये एएस कंपनी का फ्रंट स्पॉकेट आ जाएगा। क्योंकि कोई इशू नहीं, आप एएस का फ्रंट स्पॉकेट डलवा सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं है। 14T का फ्रंट स्पॉकेट है, जो कि यहाँ पे देख रहे हैं 14T लिखा हुआ है। जो ब्रांड न्यू है ये भी 14T का, दोनों में आप डिपेंड खुद देख लीजिए कितना ज़्यादा का डिपेंड है। अगर जेन्युइन मिल रहा है तो सर, जेन्युइन नहीं मिल रहा है तो उस टाइम आप अलग से एएस कंपनी का स्पॉकेट डलवा लीजिए, जो कि YBR का स्पॉकेट आएगा, वो भी R15 में आसानी से फिट हो जाएगा। और ये किसी भी आपको मार्केट में कहीं पे भी मिल जाएगा, कोई इशू नहीं है। फ्रंट स्पॉकेट को कर लेते हैं यहाँ पे सेटिंग। अभी देखिए फ्रंट स्पॉकेट परफेक्ट हमारा आ गया, और उसके जस्ट बाद ये हमारा आ गया लॉक पत्ती। बोल्ट को फाइनल फुल टाइट कर जब न्यूट्रल करते हैं। अब देखिए फ्रंट स्पॉकेट से थोड़ा गड़गड़ाहट का साउंड आ रहा है। चेन एडजस्टिंग का बात करते हैं, चेन एडजस्टिंग हमारा परफेक्ट है, चेन एडजस्ट करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। चैनल डाल देना है ताकि यहाँ से गड़गड़ाहट का साउंड नहीं आए। किसी भी बाइक में अगर गड़गड़ाहट का साउंड आ रहा है फ्रंट स्पॉकेट से, थोड़ा इंजन ऑयल डाल, उसके जस्ट बाद यहाँ पे ना थोड़ा सा ग्रीस डाल दिए, ताकि यहाँ पे गड़गड़ाहट का जो भी नॉइज आ रहा है, गड़गड़ाहट का साउंड रिमूव हो जाएगा। पहले और अभी में आप देख लीजिए दांता में कितना ज़्यादा डिफरेंट है, वो भी आप लोग लाइव प्रूफ देख रहे हैं। अब नया जैसा स्पॉकेट चलेगा पूरे 12 से 15 हज़ार किलोमीटर, फुल असेंबल रिप्लेस करने की कोई आवश्यकता नहीं है। उस टाइम आप 2400 रुपया बचा सकते हैं, और ये स्पॉकेट का प्राइस है ऑलमोस्ट 100 रुपया आएगा। अगर यामाहा का जेन्युइन लीजिएगा तो 200-250 का आएगा। अगर एएस का ले रहे हैं आफ्टर मार्केट का तो उस टाइम 100 रुपया में मिल जाएगा। तो आप 100 रुपया खर्च करके पूरे 2400 रुपया बचा सकते हैं चेन करेंग के अंदर। पीछे वाला ख़राब है तो उस टाइम आपको ब्रांड न्यू इंस्टॉल करना पड़ेगा, लेकिन पीछे का सही है तो उस टाइम आप सिर्फ और सिर्फ फ्रंट स्पॉकेट रिप्लेस कीजिए, आपका काम बन जाएगा। आप लोगों को वीडियो कैसा लगा एक बार हमें कमेंट करके जरूर से बतलाइए। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर से हम आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, टेक केयर।